वेलकम बैक टू अनदर न्यू वीडियो। मिक्सर ग्राइंडर जार बुश के बारे में अगर जी आपको नॉलेज नहीं है तो आपको एक चीज बता दूं, तो आप बिल्कुल भी काम नहीं कर सकते। अगर जी आप YouTube पे या इंस्टाग्राम पे या फेसबुक पे देख रहे हो तो एक बार मुझे जरूर फॉलो और सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसी तरीके की नॉलेजेबल अच्छी से अच्छी वीडियो हमारे चैनल पे आती रहती है। तो ये KMSP का बुश है, हमारे पास में मिल जाएगा आपको 95% टिन में। टिन का क्या मतलब होता है, फुल वीडियो देखने के लिए लिंक पे जाए और मेरी वीडियो फुल देखे। ये 089 का 25 mm का बुश है, हमारे पास में 411 19 mm का बुश मिल जाएगा 95% टिन में, और ये हमारे पास में 65% टिन में बुश मिल जाएगा। तो जिस भी भाई को चाहिए, जो डिस्प्ले पर नंबर आ रहा है इस नंबर पे हमसे कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।